नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी लोग। क्या आपकी भी गाड़ी झटका लेती है? आप परेशान हो चुके हो इस प्रॉब्लम से, तो हम आज आपके लिए बताएं घर बैठे आप कैसे समझ सकते हैं आपकी गाड़ी प्रॉब्लम कैसे ले रही है। हमारे पास एक कॉइल जो कि पेट्रोल गाड़ी में से होती है। ओके, आपके पास अगर डीजल गाड़ी होगी तो आप भी वापस चेक करोगे, उसमें डीजल गाड़ी में आपको मिलेगा नहीं, ढूंढते ढूंढते आप परेशान हो जाओगे। ऐसी वैसे पेट्रोल गाड़ियों के लिए दोस्तों हमेशा हम लोग परेशान रहते हैं कि हमारी गाड़ी झटका ले रही है, बार बार पिकअप नहीं ले रही है, तो हम लोग परेशान रहते हैं। हमारे पास टाइम नहीं रहता गैरेज जाके दिखा सके, शोरूम में जाके दिखा सके कि हमारी गाड़ी प्रॉब्लम क्या हो रही है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप घर बैठे कैसे चेक कर सकते हैं अपनी कॉइल, हम आपको इसी वीडियो में बताने वाले हैं। इसलिए पूरे वीडियो में बने रहिए, आखिरी तक देखिए और सीखिए कैसे आप घर बैठे सीख सकते हैं आप कॉइल चेक करते। कॉइल ऐसा होते देखिए। चलो दोस्तों, मैं अब आपको दिखाता हूँ कि आपको कैसे चेक करना है। ठीक है, हमारे पास दो कॉइल है यहाँ पे, एक होंडा सिटी का है और एक मारुति सुजुकी का वैगनर का है। इसको स्विफ्ट में भी यही रहता है, स्विफ्ट में भी यही रहता है। ठीक है, तो हम दोनों का सेम ही है, कुछ फ़र्क नहीं रहता इन दोनों में, सेम ही रहता है। तो हम दोनों का चेक करना आपको बताएंगे क्या करना है इसके लिए। ठीक है दोस्तों, हम अब इसको चेक करके दिखाते हैं आपको। हमारे पास दो कॉइल, दोनों को चेक करेंगे कौन सा सही है कौन सा ख़राब है। ठीक है, हम लेते हैं सबसे पहले बैटरी, और आपके पास वायर, आपको वायर लेना है, जैसे मैंने बता दिया आपको दो वायर लेना है। ठीक है, दो वायर लेके बैटरी में आपको ध्यान रखना क्या है, इसमें प्लस रहता है और एक माइनस पोल रहता है। ठीक है, आपको प्लस और माइनस पोल इन दोनों में आपको ध्यान रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर दो वायर लेना है आपको, दोनों में से कोई भी वायर एक पहले आपको प्लस में लगा देना है, और उसको लास्ट में आपको ध्यान में रखना है आपने प्लस में कौन सा वायर लगाया है। लाल वाला वायर जो आप देख रहे हैं, लाल वाला जो वायर है प्लग है, इसको हम प्लस में लगा देते हैं। ठीक है, और जो अर्थिंग है उसको हम ब्लैक वाला जो है अर्थिंग में लगा देते हैं। आपको भी ध्यान रखना है कि आप कौन सा वायर किस में लगा रहे हैं। सबसे पहले और आपको क्या करना है, इसको लगा दिए और डायग्राम आप ले लेता हूँ ताकि आपको समझ में आए। और आपको लेना है ऐसे तीन वायर लेंगे, उसमें आपको क्लिप भी लगाना पड़ेगा, आप लेके लगा सकते हैं। हमारे पास तीन वायर है और तीनों तो देखो मेरे पास तीन वायर और तीनों वायर में मैंने क्लिप लगाया ताकि जो इसके पिन रहते बहुत छोटे रहते ताकि वो वायर हिले ना। ठीक है, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने तीनों वायर अलग अलग कलर का लिया है ताकि हमें समझ में आए हमने कौन से पिन में कौन सा कलर का लगाया है कौन सा है, ताकि बाद में कुछ डिस्टर्बेंस ना आए। तीनों अलग अलग वायर है। हम कॉइल लेते हैं सबसे पहले, देखो मारुति का कॉइल है, तो आप डायग्राम में देख सकते हैं हम तीनों वायर को पहले ऐसे रख लेते हैं। ठीक है, येलो वाला है जो हम 3 नंबर में रख देते हैं, और जो ब्लू वाला है इसको वायर को हम 2 नंबर में रख देते हैं, और जो वाइट कलर का वायर है इसको हम 1 नंबर में रख देते हैं। हम इसे समझ लेंगे। ठीक है, और हम लेते हैं एक प्लग लेते हैं, चलो ये वाला कॉइल ले लेते हैं। ठीक है, इस कॉइल में पहले वायर लगाते हैं 1 नंबर। आपको पहले ही मैं बोला था अपना जो पिन है, पिन का जो सॉकेट इसको अपने चेहरे की तरफ रखना है, और जो आपके लेफ्ट साइड में जो पिन है सबसे पहले उसमें वो सिग्नल वाला 1 नंबर का हम 1 नंबर में लगाएंगे वाइट कलर का वायर। देखिए आप 1 नंबर में लगा दे रहे हैं हम वाइट कलर का वायर, और जो 2 नंबर का वायर है जो निगेटिव वायर है। ठीक है, आपको बताया था मैंने डायग्राम देख के, आप समझ चुके होंगे। ब्लू वाला जो वायर है हम निगेटिव में लगाते हैं 2 नंबर में, और जो येलो वाला है पॉजिटिव वायर है। ठीक है, इसको हम लगाते हैं 3 नंबर में। देखो दोस्तों हमने वायर लगा दिया, अच्छी तरह से निकल गया था, वापस लगा देते हैं। चलो लगा दिया वायर, और आपको अब फिर क्या करना है, आपको एक प्लग लेना है। ठीक है, स्पार्क प्लग जो हमारे बाइक में भी होता है, कार में लगा ही रहता है। आपके पास अगर प्लग होगा, आपको एक प्लग लेना है चेक करने के लिए, और प्लग जो है हमारे कॉइल के फेस पे लगा देना, अंदर उसमें जगह बना रहता है उसमें लगा देना है। प्लग को लगा दिया हमने इसमें। ठीक है, ऐसा आपको प्लग लगा लेना है, ऐसा सेटअप कर लेना अपना पूरा। तो इसके बाद क्या करना है, हमने जो बैटरी में 2 वायर लगाया था, प्लस और माइनस का जो वायर लगाया था, आपको याद रखना था कि प्लस किस में लगा माइनस किस में लगा है। तो ठीक है, जो प्लस होता है पॉजिटिव जो होता है उसको हम प्लस कहते हैं, तो हम पॉजिटिव को पॉजिटिव में लगा देते हैं, रेड वाला जो कि हमने यहाँ पर लगाया, पोल में भी वही लगाया प्लस वाला, तो पॉजिटिव में लगा दिया हमने प्लस वाला। ठीक है, और नेगेटिव में हमने लगा दिया है अर्थिंग लगा दिया, जो बैटरी में जो माइनस का सिंबल था वो वाला वायर हमको लगाना है 2 नंबर में जो कि नेगेटिव है, उसको लगा देते हैं हम। दोस्तों बचा है हमारा सिग्नल का वायर। अब सिग्नल लगता कहाँ पे ये जानने के लिए देखो, सिग्नल वाला जो वायर होता है आपको पहले हम एक अर्थिंग देते हैं इसमें प्लग में आपको एक अर्थिंग भी देना। ठीक है, अब आपके मन में सवाल आया होगा अर्थिंग क्यों दे रहा हूँ, अर्थिंग क्यों देना। जो हम प्लग का थ्रेड बना है ना हमारे इंजन के बॉडी में, ये टाइट होता है, उसको वहाँ से इंजन में अर्थिंग मिल जाता है, लेकिन ये तो अभी इंजन में लगा नहीं है, तो इसको अर्थिंग देने के लिए हमको कुछ तो करना पड़ेगा ना, इसलिए अर्थिंग दे देते हैं इसको बाहर ही। हम अर्थिंग देने के बाद इसको फिर वापस प्लग में लगा लेते हैं, प्लग में लगा लिया, और इसको अर्थिंग मतलब जो माइनस वाला वायर है उसी में ज्वाइन करते हैं, क्योंकि अर्थिंग सेम ही रहता है सब।
अर्थिंग लगा लिया। अब जो सिग्नल है इसमें गाड़ी में हमारे सिग्नल कब आता है, जब हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं ना तो एचटीएम के थ्रू इसमें सिग्नल आता है प्लस का। तो यहाँ पे हमारे पास एचटीएम वगैरह कुछ तो है ना गाड़ी में, है नहीं, तो हम बाहर चेक कर रहे हैं। तो आपको हमको क्या करना है, जो बैटरी का प्लस वाला है 3 नंबर जो पहले वाला जो पिन है उसको, उसका जो वायर है वाइट कलर का वायर जो पहले नंबर पिन का है उसको हमको प्लस में टच करना है और हमको देखना है कि हमारा स्पार्क प्लग जो है यहाँ से करंट दिखा रहा है कि नहीं, कुछ मतलब हो रहा है कि नहीं। आप दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें कुछ भी नहीं हो रहा है, ठीक है। एक बार हम इसको डायरेक्ट बैटरी में भी लगा के देखते हैं, कुछ भी नहीं हो रहा है, इसमें कुछ भी हो नहीं रहा है। मतलब इसमें 1 2 3 दोस्तों मतलब वाला ख़राब, इसमें इधर प्लग का जो करंट नहीं दिख रहा है, ठीक है, मतलब ख़राब है। तो इसको हम निकालते हैं, दूसरा हमारे पास जो दूसरा कॉइल होना सिटी का उसको चेक करते हैं, ठीक है। निकालते हैं दोनों। दोस्तों देखो हमने इसमें फिर से वायरिंग कर लिया, सेटअप कर लिया। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए इसलिए हमने पहले इसमें वायरिंग कर लिया है। होंडा सिटी वाला जो कॉइल है इसमें आप लगा के देखते हैं ये होता है कि नहीं। जो वैगनर का है तो ख़राब हो गया, इसको फेंक देते हैं, ठीक है। अब इसमें लगाते हैं। हमने वैसी वायर लगा लिए प्लग में, 1 नंबर जो सिग्नल का वायर जो है इसको छोड़ दिया है, और जो 2 नंबर का है नेगेटिव इसको नेगेटिव में लगा लिया, और जो 3 नंबर का है प्लग और जो प्लस में उसको लगा लिया प्लस में। अब देखते हैं इसमें क्या होता है प्लग। आज में सब सेटअप कर लिए है, लाइट बंद करते हैं, देखते हैं इसमें आ रहा है। तो दोस्तों इसको अब चेक, जो पहले 1 नंबर वाला जो वायर है सिग्नल वाला इसको हम लगा के देखते हैं प्लग में, वो प्लस में 1 नंबर 3 नंबर वाले वायर में देखते हैं। देखो ये फायर हो रहा है, ठीक है, मतलब इसमें प्लग जो इसकी हरकत कर रही है, इसमें करंट निकल रहा है। आप देख सकते हैं आवाज़ भी आती होगी टक टक टक। मैंने प्लग में लगाया है इसको, मतलब कॉइल अच्छा, ठीक है। आपको हम दिखा देते हैं, एक बार लाइट बंद करके दिखा देते हैं अंधेरे में। अजय तुम रिकॉर्डिंग करो, अंधेरे में करके इसको फायरिंग करो। देखो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये प्लग जो हरकत कर रही है, मतलब इसमें करंट आ रहा है। इसका मतलब ये है एक कॉइल आपका सही है, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरह आपको आपके घर पे इसी तरह आपको चेक करना है कॉइल सही है कि ख़राब है। हमने 2 कॉइल लिया था, मारुति सुजुकी का जो वैगनर का था और एक होंडा सिटी का। इसमें से मारुति सुजुकी वाला जो था वो ख़राब था, इसको हम दे दे, ये जो है सही है, ठीक है। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। हम उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको इसी तरह और भी बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए, आपकी गाड़ी के बारे में जानकारी चाहिए हमको, आप कमेंट में लिख दीजिए आपको क्या प्रॉब्लम है आपकी गाड़ी में और आपको क्या जानकारी चाहिए आपकी गाड़ी के बारे में। हम आपको वीडियो बना के देंगे। तो दोस्तों लेते हैं विदा और मिलते हैं अगले वीडियो में।